एक बार की बात है, एक भोला कुत्ता जंगल में रास्ता भटक गया। वहाँ एक चालाक लोमड़ी ने उसे अपने साथ रखा। जल्द ही कुत्ता अपनी वफादारी से जंगल में मशहूर हो गया। लेकिन लोमड़ी को जलन हुई। उसने शेर से झूठ बोला कि कुत्ता राज लेना चाहता है। शेर ने गुस्से में कुत्ते को बुलाया। सभी जानवरों ने सच बताया कि कुत्ता निर्दोष है। शेर ने लोमड़ी को निकाल दिया और फिर जंगल में गूंज उठा, सच्चाई की जीत हुई। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और